हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे। वेलकम टू हेलो स्कॉलर। हेलो स्कॉलर आपके लिए लाता है अलग अलग एग्जाम से रिलेटेड टेस्ट सीरीज और यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आपके लिए लेकर आता है डेली करंट अफेयर्स सेशन के साथ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर वीडियोस। मैंने एसएससी 2022 सीजीएल की नोटिफिकेशन डाला था, वीडियो बना के पूरा प्रॉपर आपको समझाया था आपके कैसे एग्ज़ाम होगा, कैसे कैसे आप कौन कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें आप उस वीडियो को रेफ़र कर सकते हैं। तो उस वीडियो पे बहुत सारे बच्चों ने रिक्वेस्ट किया था कि मैम एग्ज़ाम पैटर्न पे एक वीडियो बना दीजिए। तो चलिए हाजिर है हेलो स्कॉलर आपके लिए एग्ज़ाम पैटर्न पे वीडियो के साथ। आपका नोटिफिकेशन बच्चा आया था 17 सितंबर 2022 को। आपका फॉर्म फिलिंग स्टार्ट हो चुका है। फॉर्म फिलिंग ख़त्म होने से पहले पहले यानी लास्ट डेट से पहले पहले आप अपना फॉर्म जो है वो फिल कर लीजिए। लास्ट डेट के लिए मत बैठिएगा। चलिए समझते हैं एग्ज़ाम को। एग्ज़ाम को समझना बहुत मुश्किल नहीं है, थोड़ा सा ध्यान से सुनेंगे तो आपको सारा समझ में आ जाएगा। टायर 1 और टायर 2, ठीक है, 2 फेजेस में आपके एग्ज़ाम होंगे। टायर 1 सेम है जैसे पहले हुआ करता था, लेकिन टायर 2 का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा बदल गया है, ठीक है। चलिए टायर 1 का सिलेबस देखते हैं हम। जनरल इंटेलिजेंस और रीजनिंग हर पेपर की तरह आपसे इसमें भी पूछी जाएगी, जिसमें कि क्वेश्चन होंगे आपके 25, मार्क्स आपको दिए जाएंगे 50। फिर आपसे जनरल अवेयरनेस जीके पूछा जाएगा, हर एग्जाम में पूछा जाता है। 25 मार्क्स नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे आपके, होंगे 25, नंबर दिए जाएंगे, मार्क्स दिए जाएंगे आपको 50, यानी कि हर एक क्वेश्चन की वेटेज होगी 2 नंबर। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, इसका मतलब क्या हो गया बच्चों? इसका मतलब हो गया मैथ्स, ठीक है। मैथ्स आपसे पूछा जाएगा, 25 क्वेश्चंस होंगे, हर एक क्वेश्चन की वेटेज होगी 2 नंबर, टोटल नंबर ऑफ मार्क्स आपको मिलेंगे 50, ठीक है। इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन, इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन में से आपके क्वेश्चंस होंगे 25 और बच्चों आपको मार्क्स मिलेंगे 50, यानी हर एक क्वेश्चन की वेटेज होगी 2 मार्क्स। तो टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके कितने बन गए? 100, नंबर आपको कितने मिलेंगे? 200, ठीक है बच्चों। अब बात करते हैं टाइम की। आपको 1 आवर जो है वो दिया जाएगा, पूरा 1 घंटा आपको दिया जाएगा पेपर अटेम्प्ट करने का। और आपको एक बात का खास ख्याल रखना है कि नेगेटिव मार्किंग इसमें है। अगर आप कोई भी क्वेश्चन गलत अटेम्प्ट करते हो तो आपका आधा नंबर जो है वो काट लिया जाएगा। चलिए पेपर 2 को समझने की कोशिश करते हैं, टायर 2 को समझने की कोशिश करते हैं। टायर 2 में जब आपका पेपर 1 होगा, देखिए जो टायर 2 है उसमें आपका पेपर 1 है, पेपर 2 है और पेपर 3 है, ठीक है बच्चों। अभी हम किसकी बात कर रहे हैं? अभी हम बात करते हैं पेपर 1 की, ठीक है। चलो तो उसमें कौन कौन से क्वेश्चंस आएंगे, क्या क्या सिलेबस होगा। पेपर 1 का बच्चा आपका सिलेबस होगा मैथमेटिकल एबिलिटी, ठीक है, मैथ्स। उसमें आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 30, मार्क्स दिए जाएंगे आपको 90। और रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चंस होंगे 30 और मार्क्स दिए जाएंगे आपको 90, यानी कि दोनों सेक्शन में से 30-30 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे और हर एक क्वेश्चन की वेटेज बच्चा कितनी हो गई? 3 नंबर, है ना, तभी तो आपको 90 मिलेंगे। और आपको सेक्शन 1 अटेम्प्ट करने का कितना टाइम दिया जाएगा? 1 घंटे का समय आपको मिलेगा। सेक्शन 2 की बात करते हैं। सेक्शन 2 का भी जो टाइम है वो बच्चा 1 घंटा ही है, आपको 1 घंटा ही मिलेगा। उसमें आपसे पूछा क्या जाएगा? उसमें आपसे पूछा जाएगा इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रीहेंशन, ठीक है बच्चों। नंबर ऑफ क्वेश्चन जो होंगे आपके बच्चा होगा 45, मार्क्स आपको दिए जाएंगे 135, ठीक है। जनरल अवेयरनेस जब पूछी जाएगी आपसे, उसमें से आपसे आएंगे 25 क्वेश्चंस, मार्क्स होगी उसकी, मतलब उसकी जो वेटेज होगी वो होगी 75 मार्क्स, यानी कि फिर से वही 3 नंबर का एक क्वेश्चन, ठीक है बच्चों। आपको टाइम मैंने आपको बता दिया, सेक्शन 2 को अटेम्प्ट करने के लिए भी आपको दिया जाएगा 1 आवर, ठीक है। सेक्शन 3 पे आते हैं। सेक्शन 3 में आपसे क्या पूछा जाएगा? सेक्शन 3 में आपसे 2 चीज़ें पूछी जाएंगी। पहला, आपकी कंप्यूटर नॉलेज टेस्ट करी जाएगी, जिसमें कि आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे 20, मार्क्स आपको दिए जाएंगे 60, ठीक है। चलिए, और वो होगा 15 मिनट का, ठीक है बच्चों। वहीं आपका जो जब डेटा एंट्री टेस्ट होगा, यानी कि आपकी स्पीड टेस्ट करी जाएगी, आप कितनी जल्दी जल्दी टाइप कर सकते हैं कि डेटा एंट्री कर पाएंगे, वो भी आपका 15 मिनट का होगा। यानी सेक्शन 3 आपका कुल मिला के कितने मिनट का हो गया? 30 मिनट्स का, ठीक है बच्चों। 300 नहीं, 30 मिनट्स, यस, 30 मिनट्स का होगा आपका सेक्शन 3। चलिए
अब हम पेपर 2 को समझने की कोशिश करते हैं। ये पेपर 2 किसका है? टायर 2 और पेपर 2। पेपर 2 बच्चा आपका होगा 100 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 200 नंबर का होगा, और उसका जो सिलेबस होगा वो होगा स्टैटिस्टिक्स आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। पेपर 3 बच्चों आपसे जब पेपर 3 आपका होगा तो पेपर 3 में आपसे पूछा जाएगा जनरल स्टडीज़, जिसमें कि आपका होगा फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स। क्वेश्चंस एज इट इज़ 100, मार्क्स एज इट इज़ 200, और टाइमिंग बच्चों आपको दी जाएगी 2 घंटे की, ठीक है। अब आपको क्या समझना है? आपको ये समझना है कि आपका पेपर 1 और जब टायर 1 है वो तो आप सभी को देना है, टायर 2 में पेपर 2 और पेपर 3 कौन देगा, ठीक है। चलिए, जब आप टायर 2 देंगे, टायर 2 में 3 पेपर होंगे, पेपर 1 2 3 मैंने आपको बता दिया, अलग अलग शिफ्ट पे अलग अलग डे पे होंगे। पेपर 1 जो होगा वो सबके लिए कंपलसरी है, ठीक है। पेपर 2 सिर्फ और सिर्फ वो लोग देंगे जिन्होंने कि जूनियर स्टैटिस्टिकल ऑफिसर के लिए अप्लाई किया है, ठीक है। वो टायर 1 में ही सिलेक्ट हो जाएंगे बच्चे, ठीक है। पेपर 3 वो लोग देंगे जिन्होंने असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर के लिए पोस्ट के लिए भरा है और शॉर्टलिस्ट हुए हैं। जब वो शॉर्टलिस्ट हो जाएंगे टायर 1 में ही, तब वो पेपर ये देंगे, पेपर नंबर 3, ठीक है बच्चों। पेपर 1 जो होगा उसमें आपका जो डेटा एंट्री स्पीड टेस्ट है वो आपका सेम डे में हो जाएगा, और आपका 15 मिनट का होगा, जैसे मैंने आपको बता दिया 15 मिनट का होगा आपका। उसमें आपको एक टास्क दिया जाएगा, वो आपको कंप्लीट करना होगा, ठीक है। अगर आपको और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन जाननी है डेटा एंट्री टेस्ट के बारे में, तो ये आपकी वेबसाइट है बच्चा ssc.nic.in, यहाँ पे आप यहाँ पे जाके सारी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। जो आपका ये जो टाइपिंग का पेपर होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, ये आपका क्वालिफाइंग होगा, ठीक है। इट विल बी क्वालिफाइंग इन नेचर, इसकी कोई वो क्या बोलते हैं कट ऑफ नहीं सेट की जाएगी, ठीक है बच्चों। चलिए, मैंने आपको सारी इन्फॉर्मेशन बता दी। अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वी विल आंसर योर क्वेरीज। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस। आई होप यू